हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है एचआर मेडिकल ज्ञान के इस ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। ये फार्मा कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है वो देखने को मिलता है। इसमें क्या क्या कंपोजिशन आता है, तो कंपोजिशन की बात करें तो डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड और एंड क्लोरोफेनेरिमाइन और मेलेट्स कफ सिरप। तो ये इसके अंदर कंटेंट्स आता है। ये मोस्टली ड्राई कफ या कोल्ड या सोर थ्रोट, गले में कोई खराश है, गले में खराबी है, तो उस दौरान इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी रेट एमआरपी की बात करें तो मार्केट में 145 रुपये में ये अवेलेबल हो जाती है। ठीक है, और बहुत ही अच्छी सिरप है। यदि आपको लंबे समय से लगातार सूखी खांसी आ रही है, ड्राई कफ है, तो इस दवा का आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इस मेडिसिन को एलर्जिक समस्या है आपके, या कोई सोर थ्रोट है, कोल्ड है, तो भी इस मेडिसिन का आप उपयोग कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हमने जाना कोरेक्स डीएक्स का यूज़, इसको कब यूज़ करना चाहिए। जब भी यूज़ करें डॉक्टर्स की परामर्श के अनुसार ही इसका यूज़ करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।